लास्ट संडे हमने इस वाओ की फेज 6 क्लीनिंग करी थी और क्लीनिंग के बीच हमें एक एंडेंजर्ड इंडियन सॉफ्टवेयर टर्टल मिला जो शेड्यूल 1 में प्रोटेक्टेड स्पीशीज है। थोड़ी देर बाद हमने इसका दूसरा पार्टनर भी मिल गया। दोनों टर्टल सालों से इस गंदगी और कचरे भरी वाओ में फंसे हुए थे। हमने इनको खाना खिलाने की भी कोशिश की, पहले नॉर्मल फीडिंग फिर लाइव फीडिंग, लेकिन इतना टाइम गंदगी में रहने के बाद ये लोग हंटिंग करना तक भूल गए थे। इसी बीच हम लोग रात में भी मोटर चलाकर वाओ से पानी बाहर निकालने का काम कर ही रहे थे कि तभी हमें पता चला कि एक टर्टल दूसरे टर्टल को डैमेज कर रहा है। हमने तुरंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को कांटेक्ट किया और अगले ही दिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आ गई। उन्होंने दोनों टर्टल्स को एग्जामिन और कंफर्म करा कि ये हेल्दी हैं और फाइनली हमने दोनों टर्टल्स को वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट को हैंड ओवर कर दिया। अब क्वारंटीन के बाद इन दोनों को वाइल्ड में रिलीज कर दिया जाएगा। सालों से इस कुएं में कैद होने के बाद फाइनली इन दोनों को एक नई जिंदगी मिलेगी।